आपको चार्जिंग ये यहाँ से ऑफ़ करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये चार्जिंग यहाँ से ये स्ट्रिप लगी हुई है, ये स्ट्रिप लगी हुई है, तो यहाँ से ये स्ट्रिप भी लगी हुई है, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन चेक करें, कुछ भी शो नहीं हो रहा। ये चीज़ चेक करें अभी, यहाँ पे चार्जिंग नहीं कर रहा, ठीक है। बिल्कुल इसका वो चार्जिंग करंट का इशू आ रहा है। अभी मैं आपको ओके करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपने मोबाइल को स्ट्रिप निकाल लेनी है, बैटरी वाली। बैटरी स्ट्रिप उतारते हैं, उसके बाद आपने यहाँ से इस तरह कुछ इस तरह यूनिट स्ट्रिप उतारनी है, ठीक है। यहाँ से आपने चेक करना है चार्जिंग करंट कहाँ तक आ रहा है, ठीक है। चार्जिंग करंट मेरा यहाँ से यहाँ इस पॉइंट के अंदर आ रहा है, मैंने चेक किया, चेक कर लिया, ठीक है। और अभी मैं आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है। इससे ज़्यादा मैं यहाँ से इसे अभी जंपर करता हूँ। पीछे चेक करें, ठीक है। जिस तरह चार्जिंग जंपर लगा लेना है, ठीक है। बैटरी डाल लें, ठीक है, कोई मसला नहीं है। जैसे आपका पॉइंट बना हुआ होना चाहिए, ठीक है। ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो पॉइंट आपको नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आपने इस तरह जंपर लगा देना है, ठीक है। ये आपको जंपर लग जाएगा, ठीक है। ये जो मैं आपको चेक करवा देता हूँ, ये जंपर है इसका, ठीक है। इसे लगा के कुछ इस तरह स्ट्रिप बंद कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपने कुछ इस तरह से मोबाइल को, वही मोबाइल है, अभी मैंने ऑन भी नहीं किया, ठीक है। ऑफ़ करके फिर दोबारा इसे चार्जिंग पिन कनेक्ट कर देते हैं। ये देखिए वाइब्रेट हुआ है मोबाइल, और ये चार्जिंग कर रहा है, यहाँ भी चार्जिंग कर रहा है, ओके। ये चार्जिंग कर रहा है, लाइट है, ये चार्जिंग कर रहा है। थैंक्स फॉर वाचिंग। मुझे जैसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मेरी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक्स फॉर वाचिंग।